सर्दियों का मौसम आ गया है तो इस तरह की ड्रिंक बहुत हेल्प करती है आपकी, स्पेशली जब आपको कोल्ड या गला वगैरह ख़राब हो रखा, और इसके अलावा भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। तो घर में जो भी चीज़ अवेलेबल होती है उससे ईजिली ये बन जाती है। तो मैंने इसमें लेमन ग्रास, सिनेमन स्टिक, कच्ची हल्दी, थोड़ी सी अदरक, लौंग, काली मिर्च और इलायची डाली है। और उसके बाद आपको जो भी चीज़ अवेलेबल उससे आप बना सकते हैं। 2 मिनट इसको बॉईल करने के बाद एक छोटी चम्मच शहद और जरा सी लेमन की ड्रॉप्स डालिए। तो इस तरह की ड्रिंक बहुत ही हेल्दी रहती है। तो इस तरह के हर्बल ड्रिंक के अनेकों फ़ायदे होते हैं, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कर दें। अब विंटर्स में ये बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो गर्मियों में अगर आप बनाएं तो सौंफ और पुदीना भी डाल के आप इस तरह की ड्रिंक बना सकते हैं।